जी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। खुशी से अपना दिल आबाद करना। आरती जी कि खुशी से अपना दिल आबाद करना, हर गम में अपने दिल से आज़ाद करना, कि हर गम को अपने दिल से आज़ाद करना। आरती जी बस आपसे एक ही गुजारिश है हमारी, कि बस आपसे एक ही गुजारिश है हमारी, यूँ ही उम्र भर हमसे हमेशा प्यार करना, यूँ ही उम्र भर हमसे हमेशा प्यार करना।